पर्ची कटाने को बोले थे, मैं करा है। काहे की? पता नहीं, लेकिन जल्दी अर्जेंट में मांगी थी, जल्दी नहीं करा। रसीद भैया उनका दे दीजिए। हाँ वही देने जा रही है। दे दे जाओ। झटका रहता मतलब वो लेके मारे के झटका ये सुना नहीं, झटका मतलब करे तो देखा नहीं मशीन में भरा लाना ना ज़्यादा दिमाग चलाती है। इसका नाम क्या है? आदिल, मोहम्मद आदिल। इसकी अम्मी का? आफरीन।